नमस्कार दोस्तों, इजी नौकरी यूट्यूब चैनल पर आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। आप हमें easynokri.org वेबसाइट पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों आज है 9 नवंबर 2018 का दिन और डेली करंट अफेयर्स के साथ हम एक बार फिर उपस्थित हैं। आप हमें @easynokri पर टेलीग्राम ग्रुप पर भी फॉलो कर सकते हैं, जहां से आप PDF फाइल प्राप्त कर सकते हैं। तो बिना देरी करे दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों हम वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे 5 सवाल ज़रूर पूछूंगा और इन 5 सवालों को आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर आंसर दीजिएगा। ये ऐसे सवाल हैं जो लगभग सभी एग्ज़ाम्स में पूछे जाते रहे हैं। उत्तराखंड के फिलहाल में राज्यपाल कौन नियुक्त हुई हैं या कौन है? स्टैचू ऑफ यूनिटी जो कि अभी 31 अक्टूबर को प्रधानमंत्री मोदी ने सरदार पटेल की जो मूर्ति है उसका उद्घाटन किया, लेकिन वो मूर्ति या स्टैचू ऑफ यूनिटी के जो वास्तुकार हैं, आर्किटेक्चर हैं, वो कौन है? उनका नाम आपको बताना है। मैन बुकर प्राइज 2018 कौन चुना गया है? और अगर आपको बुक मालूम हो तो वो भी आप अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? आप जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। सर्वाधिक उपग्रह किस ग्रह के हैं? तो ये भी आप अपने कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिएगा। तो दोस्तों अब शुरू कर लेते हैं करंट अफेयर्स आज का। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, भारत का 49वां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 20 नवंबर से कहां पर आयोजित किया जा रहा है? विकल्प है आपके सामने, हैदराबाद, गोवा, दिल्ली या मुंबई। तो दोस्तों सही जवाब देख लेते हैं। तो दोस्तों सही जवाब है इसका गोवा। दोस्तों 20 नवंबर से 28 नवंबर तक भारत का 49वां, दोस्तों पूछा जा सकता है इस बार कौन सा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव भारत का मनाया गया, जो कि गोवा में मनाया गया, तो वो था 49वां। तो इस तरह के क्वेश्चंस को कोरिलेशन से ज़रूर याद कीजिएगा। तो दोस्तों 20 नवंबर से 28 नवंबर तक अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, जिसका आयोजन गोवा में इस साल किया जाएगा। और यहाँ पर भारत ही नहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर की फिल्में भी दिखाई जाती हैं और उनको पुरस्कृत भी किया जाता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, एमओ बस सर्विस किस राज्य के द्वारा फिलहाल में ही शुरू की गई है? विकल्प है आपके सामने, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल या तेलंगाना। अपने जवाब कमेंट बॉक्स में जल्दी जल्दी दें। तो दोस्तों सही जवाब देख लेते हैं। तो सही जवाब है दोस्तों ओडिशा। दोस्तों अभी ओडिशा में चुनाव फिलहाल में ही होने वाले हैं और इसी स्तर पर मुख्यमंत्री जो नवीन पटनायक हैं वहां पर उन्होंने एमओ बस सर्विस लॉन्च की है। इस सर्विस की खास बात है, इस सर्विस बस में आपको CCTV कैमरे मिलेंगे, महिलाओं की सुरक्षा हेतु जो भी उपकरण हैं वो लगे होंगे, साथ में वाईफाई वगैरह की भी सुविधा इसमें प्रोवाइड करेगी। तो जो आम नागरिक है उसे कम पैसे में इन मूलभूत जो सुविधाएं हैं उन्हें देने का प्रावधान नवीन पटनायक सरकार के द्वारा किया गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन या इसे है दोस्तों ITU भी कहते हैं, कि सदस्य के रूप में किस वर्ष तक भारत को निर्वाचित किया गया है? दोस्तों सबसे पहले हम ITU के बारे में समझ लेते हैं। दोस्तों ITU इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन है, ठीक है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो दोस्तों आपका जेनेवा में है। इसका मुख्य कार्य रहता है कि सभी देशों के बीच जो टेलीकम्युनिकेशन है उसको महत्वपूर्ण भूमिका निभाए, वो चाहे सैटेलाइट की हो, ऑडियो हो, वीडियो हो, उनमें पारस्परिक समझौते हों और वो एक से दूसरे देशों में बिना किसी कोड ऑफ कंडक्ट के अकॉर्डिंग ही चलें। तो दोस्तों इसमें अभी फिलहाल में ये जो मीटिंग हुई थी ये दुबई में हुई थी और भारत इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन में 2019 से 2022 तक लगभग 4 वर्षों के लिए दोबारा सदस्य निर्वाचित हुआ है। लगभग 165 सदस्य इसमें शामिल थे। तो दोस्तों ITU में भारत को 4 वर्ष के लिए निर्वाचन मिला है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नोट्स ऑफ ड्रीम जो आत्मकथा है वो किसकी है? तो दोस्तों AR रहमान की, इरफान खान की, अजय देवगन की या धर्मेंद्र की। चारों विकल्प आपके सामने, कमेंट बॉक्स में जल्दी जवाब दें, क्योंकि दोस्तों बुक से रिलेटेड क्वेश्चन आजकल बहुत पूछे जा रहे हैं। तो सही जवाब है इसका AR रहमान। फेमस म्यूजिशियन है AR रहमान और किरण सरोज की ये पुस्तक है जिसमें कि AR रहमान के जो व्यक्तित्व है उसको दर्शाया गया है।
हाल ही में किस देश की क्रिकेट टीम ने 5 साल बाद पहली बार किसी टेस्ट मैच में जीत दर्ज की? ऑस्ट्रेलिया ने की, अफगानिस्तान ने की, हांगकांग ने की, जिम्बाब्वे ने की। दोस्तों बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिन्हें एलिमिनेशन के माध्यम से आप कर सकते हैं। तो दोस्तों हाल ही में ऑस्ट्रेलिया ने कोई टेस्ट मैच नहीं खेला, अफगानिस्तान ने भी कोई टेस्ट मैच नहीं खेला, हांगकांग जिसे कि टेस्ट मैच का दर्जा प्राप्त नहीं है, और सही जवाब इसके अकॉर्डिंग जिम्बाब्वे होना चाहिए। जी हाँ, जिम्बाब्वे जिन्होंने कि 5 वर्ष बाद अपनी ज़मीन पर विदेशी ज़मीन पर यह टेस्ट मैच जीता है। इससे पहले अपनी ज़मीन पर 5 साल पहले जिम्बाब्वे ने टेस्ट मैच जीता था और विदेशी ज़मीन पर 2003 में टेस्ट मैच जीता था। तो दोस्तों जिम्बाब्वे ने फिलहाल में ही बांग्लादेश को हराया है और पहली बार 5 वर्षों में पहली बार टेस्ट मैच में जीत दर्ज की है। अगला सवाल है दोस्तों, किसके द्वारा सर्वे के अनुसार ऑनलाइन सामान खरीदने पर 5 में से 1 उपभोक्ता को नकली सामान मिल रहा है? नीति आयोग, लोकल सर्किल्स, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट? तो दोस्तों ये जो स्थानीय मीडिया है लोकल सर्किल, उसके द्वारा एक सर्वे कराया गया जिसमें कि पता चला कि जो भी ऑनलाइन सामान आप अमेजन कह दें, ऑनलाइन किस किस पर बुक होता है। देखिए अब तो ज़्यादातर ऑलमोस्ट ऑनलाइन का ज़माना है। आज कल आदमी बाहर नहीं जाना चाहता, मार्केट में नहीं जाना चाहता, वो अपनी सुविधा के अनुसार घर से मोबाइल से ही सामान बुक कर रहा है। तो ये लोकल सर्किल है और इसने सर्वे करा और उसमें से पता चला कि 5 में से 4 सामान तो ठीक निकलते हैं, लेकिन 1 सामान नकली के रूप में हमारे सामने आता है। तो ये कहीं ना कहीं जो ग्राहक हैं उनके संग धोखाधड़ी की जा रही है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस शहर के 3 छात्रों ने मिलकर एयर पॉल्यूशन का लेवल चेक करने के लिए एक मोबाइल ऐप बनाया है? तो दोस्तों ये भारतीय विद्यापीठ के 3 छात्र हैं जिन्होंने कि एक एयर पॉल्यूशन का लेवल चेक करने के लिए एक मोबाइल ऐप बनाया। लेकिन पूछा गया क्वेश्चन में कहाँ के हैं? मुंबई के, पुणे के, अहमदाबाद के, दिल्ली के। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब है वो है दिल्ली के। ये दिल्ली भारतीय विद्यापीठ के 3 छात्र हैं जिन्होंने कि एयर पॉल्यूशन को लेवल चेक करने के लिए एक मोबाइल बनाया। इन्हें एक अमेरिकी संस्था के द्वारा पुरस्कृत भी इसके लिए किया गया है। आप सभी को मालूम है दिवाली के मौके पर काफ़ी दिल्ली की जो विजिबिलिटी है वो काफ़ी कम हो जाती है, काफ़ी पॉल्यूशन हो जाता है, ध्वनि प्रदूषण तो होता ही होता है दिवाली पर, लेकिन यहाँ पर एयर जो है वो भी पूरी तरह से प्रदूषित हो जाती है। वो पराली जलाने से भी हो सकती है और पटाखे चलाने से भी होती है। तो ये 3 छात्र हैं जिन्होंने कि लेवल चेक करने के लिए मोबाइल ऐप बनाया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस देश ने राष्ट्रमंडल देशों के नागरिकों को अपने यहाँ सैन्य बल में भर्ती के आवेदन देने हेतु नियुक्ति प्रक्रिया में छूट देने की घोषणा की है? विकल्प है आपके सामने ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, आयरलैंड। दोस्तों सभी को आपको मालूम है जो राष्ट्रमंडल होता है या कॉमनवेल्थ कंट्री है उनका जो अध्यक्ष है वो इंग्लैंड होता है। ठीक है, इंग्लैंड है, क्योंकि राष्ट्रमंडल में वही देश आते हैं जिन पर कभी इंग्लैंड का शासन रहा। तो दोस्तों इंग्लैंड ने पहली बार जो राष्ट्रमंडल देश हैं, लगभग 52 के आसपास देश हैं, उनको ये मौका दिया है कि वो इंग्लैंड की सेना में या युवा जो हैं वो इंग्लैंड की सेना में भर्ती हो सकें। उनके लिए अलग से रिजर्वेशन का प्रावधान किया गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्रधानमंत्री ने आईटीबीपी जवानों के संग हारसिल में दिवाली मनाया। हारसिल किस राज्य में स्थित है? जम्मू एंड कश्मीर, सिक्किम, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश। दोस्तों आपको मालूम है पिछले 2014 से जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्राइम मिनिस्टर बने हैं तब से वो हर साल दिवाली पर वो जवानों के संग अब दिवाली को जो है वो सेलिब्रेट करते हैं। और इस बार ये जो जगह चुनी गई वो चुनी गई हारसिल। ठीक है, ये नाम आपको याद रखना है, हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए कि हारसिल किस राज्य से संबंधित है। तो दोस्तों सही जवाब है ये हारसिल जो है ना वो इंडो चाइना सीमा उत्तराखंड पर स्थित है। तो दोस्तों उत्तराखंड में इस बार मोदी जी ने आईटीबीपी जवानों के साथ दिवाली उत्सव मनाया। इसके अलावा केदारनाथ धाम की भी उन्होंने यात्रा की। अगला क्वेश्चन है, न्यूजीलैंड के किस गेंदबाज ने पाकिस्तान के खिलाफ हैट्रिक ली है? ट्रेंट बोल्ट, टिम साउथी, विलियमसन या इस्सोडी? दोस्तों अभी फिलहाल में ही एक दिवसीय मैच हुआ था, पहला एक दिवसीय मैच पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच, जिसमें कि न्यूजीलैंड के खिलाड़ी तेज गेंदबाज ट्रेंट बोल्ट ने पाकिस्तान के 3 बल्लेबाजों को आउट कर लगातार 3 गेंदों पर आउट कर हैट्रिक पूरी की। ये न्यूजीलैंड के तीसरे ऐसे गेंदबाज हैं जिन्होंने की
एक दिवसीय क्रिकेट में हैट्रिक पूरी की है। तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों ये 9 नवंबर का करंट अफेयर्स मैंने आपके साथ शेयर किया। पूरा जो वीडियो है उसका PDF फाइल आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप या हमारी वेबसाइट easynaukri.org से प्राप्त कर सकते हैं। अगले वीडियो के साथ एक बार फिर मुलाकात करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच।